हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल बुरहान। आज के इस वीडियो में आपको मैं बोलने वाला हूं कि हम किस तरीके से अपने लैपटॉप के अंदर जो साउंड प्रॉब्लम है उनको ठीक कैसे करें। तो अगर आपके भी लैपटॉप में कुछ इस प्रकार से साउंड आइकन के ऊपर क्रॉस आ रहा है तो आप बिल्कुल सही वीडियो पर पहुंच चुके हैं। तो आपको करना क्या, अगर आपने मेरी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो बगैर देर के अपने वीडियो को यहीं से स्टार्ट कर लेते हैं। तो आपको पहले करना क्या है, विंडो आइकन पर क्लिक करना है। तो उसके बाद यहाँ पर सर्च करना है डिवाइस मैनेजर, तो उसको ओपन कर लेंगे। तो उसके बाद यहाँ पर स्पीकर वाले सेक्शन में आएंगे, यहाँ पर साउंड वीडियो एंड गेम कंट्रोलर्स, तो उस पर क्लिक कर लेंगे। तो उसके बाद अगर यहाँ पर आपके जो ड्राइवर्स है वो यहाँ पर एनेबल करके है तो उनको पहले डिसेबल कर ले, उसके बाद फिर से उनको एनेबल कर ले। तो उनको मैं यहाँ पर एनेबल कर लूँगा। तो उसके बाद आप देख सकते हैं जो हमारे यहाँ पर ड्राइवर्स है वो यहाँ पर एनेबल हो चुके हैं। तो उसके बाद इनको एनेबल करने के बाद आपको करना क्या है, तो सिंपली आपको डिवाइस मैनेजर को क्लोज कर देना है। तो उसके बाद आपको अपना लैपटॉप जो है वो रिस्टार्ट कर देना है। तो उसके लिए मैं यहाँ पर अपने लैपटॉप को रिस्टार्ट कर लूँगा। तो ये हमारा लैपटॉप यहाँ पर रिस्टार्ट हो रहा है। तो हमारा जो लैपटॉप है वो यहाँ पर स्टार्ट कंप्लीट हो चुका है। तो उसके बाद हमें जो यहाँ पर साउंड की प्रॉब्लम्स थी वो अब यहाँ पर नहीं देखने को मिलेगी। तो अब हम सिंपली अगर इस साउंड के आइकन पर क्लिक कर लेंगे तो हम यहाँ से डायरेक्टली लैपटॉप की आवाज़ हमें सुनाई देगी। तो आप देख सकते हैं। तो हम एक बार इसको टेस्ट भी कर लेंगे। तो उसके बाद उसके लिए हम यहाँ पर यूट्यूब को ओपन कर लेंगे। तो हम यहाँ पर YouTube से कुछ गाना वाना लगाएंगे आपको दिखाने के लिए कि हमारे जो लैपटॉप के स्पीकर्स है वो यहाँ पर वर्क कर रहे हैं। तो हम यहाँ पर कुछ भी लगाएंगे। तो आप देख सकते हैं जो हमारे लैपटॉप के स्पीकर है वो सही से काम कर रहे हैं। ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।